हाय फ्रेंड्स, जय जगन्नाथ। मु लिपि आ गोटे नुआ रेसिपी सहित आपण मानक लिपि कुक्स चैनल को बहुत बहुत स्वागत जनाऊँगी। तो आज आम बनैबा मसाला डोसा। तो मो सहित देखु था फ्रेंड्स, मसाला डोसा सहित मुझे दी प्रकार चटनी बनई, सेटा भी आपण मान सहित शेयर करी। कहीं भी मो वीडियो को स्किप करंतुनी, फास्ट लास्ट पर्यंत देखंतु। वीडियो भल लगे लाइक शेयर कमेंट करने को जमा भी भूलें। आ चैनल नुआ थिले चैनल को सब्सक्राइब करने। तो ये आपण मैंने देखिपे मु 2 कप चाउल नहीं भल भाव धोईकी बतुरी नहीं। ये 2 कप चाउल सहित मुझे हाफ कप बिरी नहीं, बिरी को भल भाव धुआ धुई कर बतुले नहीं। तो तापर मुझे नहीं 1/4 कप बुट डाली, ता सहित नहीं हाफ टी स्पून मेथी को आमे बतुली नबा। तो ये सब को मु 6 ରୁ 7 घंटा पर्यंत भिजिया को छाड़ी नेबी। तो ये आम नहीं जावा से 1/4 कप चूड़ा। आ चूड़ा को मु एबे जमारू भी भिजेबनी, चूड़ा को मु अलगा कर रखी नौची। जितेबाला आम से सब को बाटिबा ता पूर्वर आम अध घंटा पूर्वर चूड़ाटा को बतुले नबा ता सहित मिसेकी बाटी नबा। तो ये आसतु चटनी बनैबा प्रस्तुत करवा। प्रथमे आम बुट डाली चटनी बनैबा। तो से मुझे गोटे कड़े बसई तादे 2 चामच रिफाइन ऑयल दे देछि। तो तेल गरम होला परे जी आमर आवश्यक से मु बुट डाली नहीं, बुट डाली को टिके हल्का ब्राउन कलर होला जाए टिके फ्राए कर नेबी। तो ये बुट डाली आमर भजा हो जाइए। एबे मुझे बुट डाली रे पानी दे ताको किछि समय बतुले नेबी। तो ये गोटे पैन रे मु पानी बसई नहीं। तो पानी गरम हो गलानी। एबे आमे टमाटर चटनी बनैबा। टमाटर चटनी पाए मुझे सुखिला लंका, रसुण किछि और 4टा टमाटर नहीं। आपण मैंने डोसा रे सांबर मध्य खाई परिबे। एटी इंस्टेंट आपण मैंने चाहिए जदि हठात के गेस्ट आसी हठात बनैबा को चाहूँगी तो एमती चटनी बनई दिंतु, बहुत ही बढ़िया टेस्ट लगे। टमाटो सहित रसुण भाग टिके बेसी नेबे। और जदि आप बेसी राग खाऊे आउ टिके लंकार भाग नहीं पारे, आधे कंचा लंका नहीं पारे। तो यहाँ को किसी समय सीझापी छाड़ नवा। टमाटो सेपटे सीझा भितर एपटे बुट डाली बतुरी जाइए। मुझे बुट डाली को ग्राइंडिंग जार रे देकी ताकू एबे ग्राइंड करि नेबी। आ ता देहरे मु पकई नेबी किछि नडियार कोरा, आ एठी किछि अदा, गोटे चामच जीरा आ कंचा लंका गोटे। ये मुझे आउ थे कही रखुच्छी, आपण मैंने जदि बेसी राग खाऊे ताहले आहरी लंका नहीं पारे। ताकू एबे भल भाव ग्राइंड कर नबा। तो ये देखंतु मोर ग्राइंडिंग हो जाइए। याको आमे गोटे एबे बाउल को काढ़ी नबा। तो ये देखंतु मुझे काढ़ला परे जेतिके आवश्यक पानी देकी ताकू एबे पतला कर नेछि। एबे आमे आर ताकू छुंक दे दबा। एठी मु गोटे कढ़ई बसई 2 चामच तेल दे देछि। आ एठी मु रिफाइन ऑयल रो व्यवहार करिछि। तेल रे आमे फुटे नबा गोटे चामच सोरिष, सोरिष फुटीगला मुझे गोटे सुखिला लंका को पकई दूची। आपण ये सुखिला लंका को भांगिकी पकई पारे। मु गोटा सुखिला लंका पकई तापर आम देदेबा किछि भुसंगा पत्र। यहाँ को भल भाव भाजिकी बेसी बुट डाली चटनी रे देदेबा। तापर एठी मु देदेली स्वाद अनुसार लुण। तो ये देखिपे केते सुंदर भाव आमर प्रस्तुत हो गला बुट डाली चटनी। आपण मैंने भी एमती बुट डाली चटनी बनातु आ डोसा सांगे खातु। यहाँ उपमा सांगे भल लगे। तो ये
बुटरेल चटनी बनैबा भितर आमर टमाटो सीझिकी ठंडा मध्य हो जाइथिला ताकू मध्य मैं एबे ग्राइंड करनेबी। तो ये देखंतु आमर टमाटो मध्य मु बाटी नहीं ये भलिया रखी। तो याकू मध्य आमे टिके छुंक देदबा। ये कड़ी रे मु अल्प टिके तेल दे देछि आ जीरा टिके फुटै नेली आ गोटे कंचा लका को भांगिक एमती पकई नेली आ काटिकी रखी किछि पियाज को ये पकई नेली आ पियाज हल्का ब्राउन कलर हैला जाए ताको मु एठी टिके फ्राई कर नेबी। पियाज एबे भाजी गला पर एबे आमे एथिरे टमाटर जो पेस्ट बनै रखिथिले ताकू दे दबा। तापर आमे एठी स्वाद अनुसार लूण पकई नबा। याकू एबे किछि समय फुटीबा पई छाडी नबा। तो ये देखंतु हमर टमाटो येटा पूरा हो जाइए। तो आम जो चाउल बिरी सब बतुले रखी एबे सेटा भल भाव बतुली जाइए। एबे ताको बाटी नबा। प्रथमे मो जो बुट डाली आ मेथी आ चूड़ा को मध्य अध घंटा पूर्व भिजे नहीं ताकू एबे बाटी नबा। ये देखि पारथिबे हमर बैटर पूरा रेडी हो जाइए। आ बैटर को सब बेले 8 घंटा बाहर रखिकी ही करेंगे। फ्रिज रे जमार भी रखिबेनी ताको बाहर रखिकी ही हमें बनेबा। तो बैटरटा मु गोटे दिन पूर्वर बनईली आ ताको गोटे दिन रातिटा रखिकी बाहर तापर दिन बनौची। तो मसला डोसा पई हमें एबे मसला प्रस्तुत करबा। सेतिपई मो ए सब मसला नेची आओ ता सहित चिना बादाम नेची। प्रथमे आमे कड़ाई रे 2 ରୁ 3 चम्मच तेल दे दबा। चिना बादाम को पके ताकू किछि समय भाजी नबा। तो चिना बादाम भल भाव में भाजी गला परे ताको मो गिना को काढ़ी नहीं। एबे कड़ाई रे आउ टिके तेल दे टिके सोरिष फुटई नबा और तादरे काटिकी रखिथिबा पियाज को मध्य दे दबा। पियाज को हल्का ब्राउन कलर हैला जाए टिके भाजी नबा। तापर मुझे किसी अदा को चॉप कर रखी से अदा चॉप कर पकई नबा। ये देदबा गोटे कंचा लंका को मु चॉप कर रखी थी। जदि बेसी राग खाऊे आपण मैंने आउ टे अधिका लंका नहीं पारे। तापर किसी भूषण पत्र देदबा। मु आगु आलूटा को सीझेकी रखी नहीं आ हाथ में ताको हल्का चकटी देइथिली। तो ये से चकटा आलू को देकी ताको एबे भल भाव में सबको गोलई नबा। आ ये देदबा टिके हलदी गुंड हाफ चम्मच लंका गुंड और स्वाद अनुसार लुण ये सबको पकी ताको भल भाव में आम गोलई नबा। जेहेतु ये मसलाटा टिके सुखा सुखा लगुच तो ये आम अल्प टिके पानी व्यवहार करवा। अल्प टिके पानी दबा ताको टिके चलई नबा। तो ये आमर कषा पूरा रेडी हो गला मसला डोसा मसला। तो ये आमर बैटर रेडी हो जाइए।
तो ता बैटर रे आम स्वाद अनुसार लुण पकई नबा। तो एबे आमे डोसा बनैबा। डोसा बनाइबा प्रथमे मुझे गोटे तावा नहीं आ तावारे किछि तेल दे देछि। एठी मु गोटे पियाज को फाड़ करिकी ता देहरे मु तेलटा को तावारे लगे दूची भल भाव में। आपन चाहिए ये बैगणर डेम्फटा व्यवहार करें कि जदि आपण पाखे ऑयल मारे ब्रश अच्छी तो से ब्रश ऑयल मारिपारे। तो ये मुझे गुआ घी नौ गुआ घीर गोटे अलग बास्ना थाए आटा गोटे अलग प्रकार लगे। आपण मैंने निहाती थे ट्राए करूँ अल्प टिके गुआ घी देवे। मसला दोसार अल्प टिके गुआ घीर बास्ना बढ़िया टेस्ट लगे। तो तापर आम ये देदेबा जो बैटर कर रखी तो देदेबा। तो ये देखिपे दोसार ऊपर पट साइड टिके हो आसला मुझे आउ टिके गुआ घी से ऊपर मारी नौची। आपड़ ये रिफाइन तेलर व्यवहार करें। तो आम देखिपे ये तलटा भाया पोड़ पोड़ हो जाने आमर डोसा पूरा रेडी हो जाए। एबे जो आम मसला बनई से मसला को मझे देदेबा। मुझे किसी बीट और गाजर को ग्रेट कर रखी थी गोटे अलग प्रकार टेस्ट लगे। किसी बीट को देदेली किसी ग्रेट कर गाजर को देदेली। तापर आम जो भाजिकी रखी थे बादाम को भजा बादाम को ऊपर देदेबा। तापर एपट टिके सेपट टिके एमती फोल्ड कर देखिपे ये केते सुंदर भाव में आमर रेडी हो गला मसला डोसा। एमती भाव में मुझे सब मसला डोसा को बनई आ देखिपे केते सुंदर भाव में आमर प्लेटिंग हो गला। आपण मैंने निहाती घरे थे ट्राए करूँ निजे खातु आने मानक कहतु। आशा करुँची आज वीडियोटी आपण मानक भल लगी। आपण मानक केमती कौन वीडियोटी लगिला मते कमेंट माध्यम निहाती जणेबे। मो वीडियोटी भल लगे लाइक शेयर कमेंट करेंगे। चैनल नुआ थे चैनल को सब्सक्राइब करने। रोची पुणी देखा गोटे नुआ रेसिपी सहित। नमस्कार, जय जगन्नाथ।